Good morning, students. I am Yogendra Singh, your English teacher. Students, I have taught you three parts of the poem. Means I have explained 15 stanzas of this poem in the previous three video. Now, in the last video or in the last part of the video, I will explain from 16 stanzas. So, let's start, students. Stanzas number 16. With thy clear keen joyance, languor cannot be shadow of annoyance never came near thee. Thou lovest, but near new love's sad satiety. With thy clear keen joyous. लेकिन तुम्हारा गाना तो इतना क्लियर कीन, इतना क्लियर, लैंगोर कैन नॉट बी, और जॉयफुल है, ऐसा लगता है कि तुम्हें कोई दर्द होगा, दुख और तकलीफों की छाया भी तुम्हारे पास नहीं आ सकती, यानी शैडो ऑफ एनोयंस नेवर केम नियर दी. Thou lovest, but near me love's sad satiety. तुम प्यार को फील तो कर सकती हो, प्यार के दर्द को फील तो कर सकती हो, सैड सटाइटी को नहीं. In the seventh stanza, walking or asleep, thou of death must deem things more true and deep than we mortals dream, or how could thy notes flow in such a crystal stream. Walking or asleep, सोते हुए और जागते हुए. Thou of death must deem, डेथ का ट्रू यानी डेथ को ट्रू समझ सकती हो, जागते हुए या सोते हुए. हम इंसान तो एक दिन मर जाएंगे. थिंग्स ट्रू एंड डीप देन वी मॉर्टल्स हम मनुष्य, ड्रीम, और हाउ कुड दाई नोट्स फ्लो इन सच अ क्रिस्टल स्टीम. हम तो इंसान एक दिन मर जाएंगे, हम लोग मॉर्टल हैं, तुम उससे डीप और स्वप्न देख सकती हो, क्योंकि आपका म्यूजिक उससे भी ऊपर है. आप तो उससे भी ऊपर हो. Stanza number 18. We look before and after and pine for what is not, or sinrest laughter with some pain in is fraught. Our sweetest song are those that tell of saddest thought. We look before and after. जबकि हमको आगे का पीछे का सब कुछ देखना पड़ता है और दुखी होते हैं. एंड पाइन फॉर व्हाट इज नॉट, और दुखी होते हैं. पाइन मीन्स यहां पर दुख से है. आर सेनरेस्ट लाफ्टर, उसके लिए जो हमारे पास नहीं है, उसके लिए हम दुखी होते हैं. हमारी तो इस हंसी के पीछे भी कोई दर्द भरा रहता है. विद सम पेन इज फ्रॉट, इस भरा हुआ रहता है. फ्रॉट मीन्स भरा हुआ होना, फिल होना. आर स्वीटेस्ट सॉन्ग आर दोज दैट टेल ऑफ सैडेस्ट थॉट, और हमारे जो स्वीटेस्ट सॉन्ग है वो भी हमारी दुखी थॉट्स
को बताते हैं, मीन्स डेथ का थॉट बताते हैं। नेक्स्ट, yet if we could scorn hate and pride and fear, if we were things born not to shed a tear, I know not how thy joy we ever should come near. अगर अभी हम ह्यूमन इग्नोर करें इस हेट प्राइड और फियर को, तो अगर हम इन सब चीजों के बिना ही पैदा होते तो, और अगर एक भी आंसू न बहाते तो, मैं नहीं जानता कि कब तक हम तुम्हारे जॉय ऑफ लेवल तक पहुंच पाते। मीन्स ये सब चीजें करने के बाद मैं तुम्हारे लेवल तक नहीं पहुंच सकता। नॉट टू shed a tear, I know not how thy joy we ever should come near. मीन्स मैं आपके करीब तक नहीं पहुंच सकता, आपका लेवल बहुत ऊंचा है। In the next 20 stanza, better than all measures of delightful sound, better than all treasures that in books are found, thy skill to poet were, thou scorner of the ground. Better than all measures of delightful sound. यहां फिर पोएट is saying that आपका सॉन्ग उन सब डिलाइटफुल साउंड से अच्छा है। बेटर देन ऑल ट्रीजर्स दैट इन बुक्स आर फाउंड, और उन सब खजानों से बेहतर है जो हमें बुक से मिलता है। तुम्हारे यह जो गाना गाने की स्किल, मीन्स दाई स्किल टू पोएट वर दाउ स्कॉर्नर ऑफ द ग्राउंड। तुम्हारे जो गाना गाने की स्किल है, मैं इसके सामने पोएट को भी कुछ नहीं समझता, मीन्स पोएट भी कुछ नहीं है। यहां तक कि मैं जो कविता लिख रहा हूं वो भी कुछ नहीं है। इसलिए अभी ग्राउंड पर आपसे सब जलते हैं, यहां पृथ्वी पर आपसे सब हेट करते हैं, आपसे घृणा करते हैं, इसीलिए करते हैं। इन द 21 stanza, means last stanza of the poem, teach me half the gladness that thy brain must know, such harmonious madness from my lips would flow, the world should listen then as I am listening now. मुझे सिखाओ, so that ये जो हैप्पीनेस है तुम्हारा माइंड फील कर रहा है, वो ग्लैडनेस मैं भी फील करना चाहता हूं कि किस तरह से हारमोनियस वाला साउंड मेरे लिप्स से निकलेगा जब मैं भी तुम्हारी तरह से, मीन्स फ्रॉम माई लिप्स वुड फ्लो, द वर्ल्ड शुड लिसन देन आई एम लिसनिंग नाउ। मैं भी तुम्हारी तरह से गाना गाऊंगा और तब ये दुनिया मेरे सॉन्ग को सुनेगी जैसे कि अभी मैं तुम्हारे सॉन्ग को सुन रहा हूं। यानी आई एम लिसनिंग नाउ योर सॉन्ग। जिस तरह से मैं आपके सॉन्ग को सुन रहा हूं, मुझे भी वो सिखा दो, मुझे भी वो सीख दे दो। स्टूडेंट्स, हियर वी एंड दिस पोएम। This is the last stanza of the poem. So you will read again and again this poem and understood clearly the meaning of this poem. Okay students, all the best.